ग्रैनी, पर अगर आप वीडियो को लाइक करोगे तो मेरी हाइट कम हो जाएगी और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो मेरी हाइट बढ़ जाएगी। ओके, तो फाइनली मैं स्पॉन हो चुका हूँ, जल्दी से बाहर चलते हैं। और वेट, ये क्या हुआ? एकदम से किसी ने लाइक कर दिया। ओ भाई साहब, मेरी हाइट तो थोड़ी सी कम हो गई। चलो कोई बात नहीं, हम आगे चलते हैं। और यहाँ पे क्या है? वेट, ये क्या हुआ? फिर से किसी ने लाइक कर दिया। मेरी हाइट तो बिल्कुल ही कम हो गई। ओके, तो फाइनली मैं ऊपर आ चुका हूँ, उसे खोल के देखते हैं। ओ वेट, सामने से तो ग्रैंडपा आ रहा है। मुझे जल्दी से यहाँ से भागना होगा। मैं तो पहले से ही छोटा हूँ, अगर ग्रैंडपा ने पकड़ लिया तो बहुत मारेगा। तो फाइनली मैं ग्रैंडपा से बच के ऊपर आ चुका हूँ और मेरी हाइट तो नॉर्मल हो चुकी है। लेकिन वेट, किसी ने सब्सक्राइब कर दिया। मेरी हाइट तो और भी ज्यादा बढ़ गई। अब तो मैं यहाँ पे अटक चुका हूँ। प्लीज कोई लाइक कर दो। ओ थैंक गॉड, किसी ने लाइक कर दिया। लेकिन ये क्या, तुम लोगों ने तो कुछ ज्यादा ही लाइक कर दिया। मैं तो जमीन में धंस चुका हूँ। मुझे तो ग्रैंडपा भी नहीं देख पा रहा है। ओ भाई साहब, एक काम